उधर आज हम लोग खेलने वाले वर्ल्ड ऑफ वर्शिप भी है ऑप्शन में पहले तो चलो चलो एक बैटल करते हैं एक ही साथ देखते हैं। और मेरा फर्स्ट गेम प्ले है। मैंने इससे पहले 2 मैचेस खेले थे जो कि अपने ट्रेनिंग होते हैं ना, वाले मैंने 2 मैचेस खेली थी। देख आज बंदे, अबे भाई मैं ये कौन सा गलत मैप मैंने लगा दिया। अबे भाई मैंने लिटरे 4 बंदे वाले, ये क्या गलत है, क्या गलत मैप लग गया, हक दिया। क्या है टुगेदर on every 5 seconds win the battle immediately. Battle starts. अच्छा ठीक है ओके। ओ ये स्लैश ऑप्शन है, ओपन करो आज मैंने Target spotted. पूछेगा इतना नहीं था। ओ लगा लगा गेम को लगा। ओ एक मिनट रुको। We hit the enemy. ये लो आ गया तो आदमी। और डोज दो और डोज। अच्छा इतने से पेट नहीं भरा, काम करके इसको और 10-12 डोज दे देते। नहीं सर आपको डोज चाहिए ना भाई मेरा किल चुप। तू खत्म है, तू लिटरली खत्म है, तुझे मुझसे कोई नहीं खत्म। Good job. Nice shot. Ship is on fire. The situation is under control. Enemy ship destroyed. आजा आपको भी डोज देता हूँ। 399 में अच्छा टाइम है। किल नहीं मेरा कोई चोरी करेगा, मेरा किल नहीं कोई चोरी करेगा। Enemy ship. लोडेड ये मैंने बस। अरे एमिंग करो ना भगड़ो, क्या मिसाइल है। तू खत्म है लिटरली, तो मुझसे कोई नहीं बता सकता। We're under attack. Good job. Team is about to win. खत्म। नजर बंदे देख कर मेरे ब्रेक खा गए। तो हमको वहाँ पे जाके ये करना है, उनकी एक शिप को रुको भाई। मुझे एनिमी दिख रहा है, खत्म।
लिटरली बोल रहा हूँ, मुझे था ना भाई स्कूपिंग से नहीं निकल हाड़ में उनका प्लान मेरे लिए किल इम्पोर्टेंट है और ये करके आ किल ज़्यादा इम्पोर्टेंट है। बस एक बार गलती से रेडार में आने दो किसने गलती की थी आश ये वो ले लेगा हमारा टीममेट किल ले लेगा चलना मेरे को स्क्रीम करने का है तो कोई ना भाई तुम्हारा भाई एमवीपी है कोई ना भाई टेंशन की बात ही नहीं तुम्हारा भाई जो एमवीपी है बैटल ऑन एक और भाई एक और बैटल किल नहीं बट वैसे ये है बिग गाइस एक सेकंड के लिए भाई मेरे को ऐसा दिखा था शैम्पू लिटरली बदले बोल मेरा शैम्पू लिखा था मेरे पास भी शैम्पू स्नैप अच्छा स्नैप से मेरे को लिटरल है शैम्पू नहीं पता गाड़ी करते हो फर्स्ट ब्लड को लगता है हमने निकाला है और फर्स्ट डैमेज भी लिटरली वो तो साढ़े डैमेज जल्दी होगी आज हो ही जाएगी ना तुम्हारी रिलोडिंग हाँ रिलोडिंग होती है 3-4 साल लिटर मैंने सब नाइस सर आप आ रहे हो दोस्त चाहिए दोस्त दो क्या बस बोलो फ्री में देता हूँ आजा स्पीड बढ़ा चुपचाप स्पीड बढ़ा भाई तो मेरी स्पीड रिलोडिंग स्पीड बढ़ा गया और चाहिए अब तो सीधा मैच से निकलो नहीं बेटा अब तो सीधा मैच से निकलो कोई आग वाग से नहीं मरने वाला डबल वो भाग रहा मेरे पे ढेरा डाला मेरे पे ढेरा डाला पर मैं तू यार तू मेरे पे ढेरा डालेगा तू मेरे पे ढेरा डालेगा तू मेरे पे ढेरा डालेगा नहीं तू मेरे पे ढेरा डालेगा तो साले नहीं रुको आप मेरे पे ढेरा डालोगे तेरे पे ढेरा डालूं अच्छा आप पे डालूं ढेरा में तो तू गया क्योंकि तूने कर दी गलती मुझसे पंगा लेकर आपने बहुत बड़ी गलती कर दी तो मैं आप पे ढेरा डालूंगा नहीं
एक्चुअली गाइस मैं तो मैप पे देख रहा हूँ, मैं लिटरली पहाड़ से ठुक सकता हूँ। डबल टैप की जगह मैं ट्रिपल टैप कर रहा है। Enemy ship destroyed. फिलहाल तो भाई आई नीड सम हीलिंग लिटिल हीलिंग कोई और तो नहीं है। हाँ इधर खड़ी हुई है बड़ी लोग भाई मेरे और 2 कैनल्स भी आ रहे हैं, सब मिलके एक साथ मारते हैं। पे लो, ढेरा डालो इस पे ढेरा डालो। मैं हाफ स्पीड पे क्या भगा रहा हूँ, तब भी मैं सोचूं मेरी स्पीड क्यों इतनी स्लो है। इस पे ढेरा डालना पड़ेगा, Target hit. इस पर ढेरा लगे Enemy ship. सर व्हाट्सएप Our team is about to win. We hit the enemy. खत्म लिटरली। Destroyed an enemy ship. किधर अम्बे पे तो मारा भाई, हमेशा किधर बेटा मारे भाई अम्बे पे आता है। थोड़ा रिटर्न टू कोड जाते हैं। पावर हाउस समझा नहीं मुझे कुछ। फिर गाइस अब हम लोग किस ऑप्शन को ट्राई करते हैं, ये क्या मेरे को नहीं पता। अच्छा तो मैं समझ गया, मतलब इवेंट ये परमानेंट रहेगा। रैंडम बैटल, रैंक बैटल सीजन चल रहा है, डिवाइड बाय 25। आई थिंक रुको मैं एक बार पढ़ के आता हूँ। वो मैंने पढ़ा, मतलब वो अभी फिलहाल के लिए वो चालू नहीं है, मतलब मैं रैंडम बैटल्स खेल के भी देखा मेरे पे ये है। मतलब ये क्या है, मैं 4th 10 मैं इसको मतलब समझा नहीं। अगर आप में से जो भी बंदे समझ गए हो मुझे कमेंट कर दो, मुझे इसका मतलब कुछ समझ नहीं रहा है। इस 1 2 3 4 5 10 का 1 2 3 4 5 6 7 8 8 बंदे 7 बंदे 60%। तो मतलब हेल्थ है क्या, प्लस मतलब हेल्थ। Battle starts. भाई मैं पहली तेड़ी ले थी शिप को, पहली मैं शिप नहीं लेता। मेरी शिप के लिए 10,000। Target spotted. तूने मेरे पे डैमेज नहीं औकात कैसे की थी बेटा, तेरी औकात कैसे हुई। We're under attack.
लीड करेगा, ये बैटल को तू लीड करेगा। Enemy ship. चलो लॉबी जा, पहले लॉबी मर फिर बैटल को लीड करने के सपने में आ जाएगा। अच्छा दोनों भी मिल के राउंड करने का ना वही बचा ना। The situation is under control. क्या हवे में स्प्रे घूमता है। Destroy the enemy ship. आपको बताओ डोज दूँ, डोज दूँ, डोज दूँ आपको? We're under attack. नहीं आपको डोज चाहिए, चाहिए डोज, We're hit. डोज चाहिए Enemy ship destroyed. तो डोज दूँगा। मैं फिलहाल के लिए मैं वाटर नहीं कर फायर सिचुएशन क्योंकि पानी पे 30 सेकंड में भरना लगेगा। मैं 30 सेकंड के लिए मैं लिटर रखता हूँ, फिर भी भाई बैटल नहीं छोड़ना साला। तो गई फायर मेरे को रीलोड पर फोकस करना मतलब। Hit the enemy. Destroyed an enemy ship. ये कौन था मेरे ज़्यादा Our team is about to win. मैं जा रहा हूँ, मैं उस पर मैं इस पर ये मैं हील भी करूँगा, रास्ते भी हील करूँगा। मेरे को उसको जा रहा है हमेशा वो हमारे बंदे की भाई हमारे बंदे को जाता हूँ मेरे को फाइट का चांस है यार, मेरे को फाइटिंग का चांस है। क्या करते हैं पूछे नहीं पता खत्म। कोई ना बॉयज, फिर भी तुम्हारा ही भाई MVP पूरे 4 किलो और 14,000 का नाम 14,722 रैंकिंग बैटल। नहीं बेटा नो टाइम वेस्ट। गाइस अब तो फिलहाल तो मैं बिना ईयरफोन के बोल रहा हूँ। नेक्स्ट टाइम जब हम लोग नेक्स्ट टाइम अगर आप लोगों का कमेंट है ना एक कमेंट और लाइक इन होगा 5 लाइक का 5 लाइक कर दो। और अगर एक कमेंट भी आ गया ना इस वीडियो पे पार्ट 2 करके बस एक कमेंट लिख दो। अगर एक कमेंट भी आ गया ना अगले दिन पार्ट 2 मेरे को अगले दिन पार्ट 2 निकाल दूँगा। देखो अगले ही पार्ट 2 के लिए मैं बैठ जाऊँगा 2 घंटे की लाइव स्ट्रीम भी कर दूँगा भाई। मैं लाइव स्ट्रीम कर भी दूँगा, मेरा भरोसा मैं देखो मैं कर भी दूँगा। Target spotted. दूर से अटैक कर रहा है मेरे शिप इतनी नहीं होती है यार। हमेशा फर्स्ट ब्लड मेरा निकलता है। We hit the enemy. बर्बाद ज़्यादा मेरा Ship destroyed. We're under attack. सॉरी
सर सॉरी माफ कर दो बच्चे को। Ships on fire! और shit. And go forward view the ship. View करते हैं। तो हमारे वाले जीत पाएंगे। बस मेरे को नहीं पता एग्जैक्ट बैटल नहीं तो बस अब मैं थोड़ा सा फोकस करूँ मतलब शिप्स पे। ठीक है मैं थोड़ा शिप मेरी शिप बेच दी किन लोगों ने इन बैटल तो ज़्यादा शिप्स नहीं खेलने मेरे को फर्स्ट ज़्यादा अच्छा लगता है। शाम को भी आने देगा मेरी गेम के बारे में शाम को तो सबसे बेस्ट मेरे लिए तो ब्लैक स्वान देखते हैं गाइस मतलब कैसा परफॉर्मेंस होता है इस शिप का। एयरक्राफ्ट कैरियर 5 क्या है भाई मेरे 6 डिस्ट्रॉयर मतलब समझे मेरे को घंटा को सब एयरक्राफ्ट कैरियर के कोई मतलब हमारे टीम में तो नहीं। और इस पर बैटल ऐसा मतलब 3 2 इधर और बीच से 3 जाएंगे। इट्स गुड नहीं इट्स गुड एक्चुअली इट्स गुड। General quarters. Target spotted. तो मैं क्या करूँ मेरे को इधर क्यों डाल दिया बाकी मैं कुछ थिंकिंग में तो मेरे को नहीं Nice shot. मैं 1v2 नहीं डालूंगा Good job. शील्ड है इसलिए इसका डैमेज बहुत ज़्यादा कम है। Target hit. We hit the enemy. मैंने रिपेयरिंग पर डाल दिया अपने से इधर कितने Nice shot. Ships on fire. Good job. Enemy ship. हक दिया वापस एक बार। अरे स्टार्टिंग में ये भी गया यार इस फोन में कितना लगा
मैं बहुत ज़्यादा थक गया हूँ लिटरली, बहुत टाइम हो गया, वीडियो बहुत लंबी होगी, मैं इसको एडिटिंग करूँगा। 5 मिनट बाद मेरे को ट्यूशन जाना है, गेम खेल रहा हूँ बस 5 मिनट बचे 4 बजे को, 2 बजे से खेल रहा हूँ। तो गाइस आज का बस इतना ही, मिलते हैं वीडियो में।